नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल घरेलू उपचार वाटिका पर। मैं रघुनंदन कुशवाहा। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपके लिए एक और चमत्कारी पौधा लेकर आए हैं जिसका नाम है अड़ूसा या बासा। तो दोस्तों, अड़ूसा का वैज्ञानिक नाम है अदाटोड़ा बासका। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी भाई बहनों से मेरा रिक्वेस्ट है, जो भाई बहन हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन भी दबा दें ताकि न्यू वीडियो अपलोड होते ही नोटिफिकेशन मिल जाया करे। तो दोस्तों, अड़ूसा का पौधा पूरे भारतवर्ष में पाया जाता है। इस पौधे की ऊंचाई 4 फीट से 5 फीट तक होती है। यह पौधा एक झाड़ीनुमा पौधा होता है। यह पौधा सदा हरा रहता है। इसके पत्ते अभिमुखी यानी दोनों तरफ से नोकदार होते हैं। और दोस्तों, इस पौधे में सफ़ेद रंग के फूल खिलते हैं जो सर्प के फन के समान होते हैं। यह पौधा स्वाद में तिक्त एवं कटु होता है। तो दोस्तों, इस पौधे को देख लो और पहचान लो। तो दोस्तों, अड़ूसा के औषधि फायदे जान लेते हैं। तो दोस्तों, अड़ूसा खांसी के लिए एक रामबाण औषधि है। तो दोस्तों, खांसी के लिए अड़ूसा के 10 से 20 ताजे पत्तों को लेकर इसका स्वरस निकालकर सुबह शाम पिलाने से बलगम वाली खांसी ठीक होती है। और दोस्तों, इसके पंचांग का काढ़ा बनाकर लेने से भी खांसी में लाभ होता है। और दोस्तों, जुखाम के लिए अड़ूसा एक रामबाण औषधि है। तो दोस्तों, इसके लिए अड़ूसा के ताज़ा पत्तों का स्वरस 2 चम्मच, 1 चम्मच तुलसी के पत्तों का रस, 1 चम्मच शहद के साथ सुबह शाम लेने से जुखाम ठीक होता है। अड़ूसा श्वास रोग के लिए एक रामबाण औषधि है। तो दोस्तों, इसके लिए कुछ अड़ूसा के पत्तों और समान मात्रा में हरड़ एवं काली द्राक्षा मिलाकर काढ़ा बनाकर लेने से श्वास रोग में लाभ होता है। या अड़ूसा के पत्तों का स्वरस में अदरक का रस मिलाकर शहद के साथ लेने से श्वास रोग में लाभ होता है। और दोस्तों, अड़ूसा रक्त पित्त के लिए एक रामबाण औषधि है। तो दोस्तों, इसके लिए अड़ूसा के ताज़ा पत्तों का रस शहद के साथ प्रतिदिन 3 बार पिलाने से रक्त पित्त में लाभ होता है। और दोस्तों, अड़ूसा के पत्तों या फूलों को छाया में सुखाकर उस चूर्ण को 2 ग्राम चूर्ण शहद के साथ लेने से रक्त पित्त में लाभ होता है। और दोस्तों, अड़ूसा के पत्ते कृमिनाशक भी होते हैं। तो दोस्तों, जिन भाइयों के पेट में कृमि या कीड़े पड़ जाते हैं तो उसके लिए अड़ूसा के पत्तों का स्वरस शहद के साथ लेने से पेट की कृमि मर जाती हैं और बाहर निकल जाती हैं। और दोस्तों, अड़ूसा दाद खाज खुजली के लिए एक रामबाण औषधि है। तो दोस्तों, इसके लिए 20 पत्तों में 10 ग्राम हल्दी को गोमूत्र में पीसकर उस पर लेप लगाने से दांत खाज खुजली में लाभ होता है। और दोस्तों, बमन यानी उल्टी में अड़ूसा के पत्तों का स्वरस शहद या नींबू के रस के साथ मिलाकर सेवन करने से उल्टी या बमन में लाभ होता है। और दोस्तों, ज्वर यानी हल्के बुखार में अड़ूसा के पत्तों और गिलोय और तुलसी और मोथा का काढ़ा बनाकर लेने से ज्वर यानी बुखार में लाभ होता है। और दोस्तों, अड़ूसा मूत्र धात यानी पेशाब के साथ धात जाती है, उसके लिए एक रामबाण औषधि है। तो दोस्तों, उसके लिए गन्ने का रस या काली द्राक्षा के क्वाथ के साथ अड़ूसा के पत्तों का स्वरस 1 से 2 चम्मच मिलाकर पिलाने से मूत्र धात यानी पेशाब के साथ धात जाती है, उसमें लाभ होता है। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में एक और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक के लिए बने रहें हमारे YouTube चैनल पर।
नमस्कार।